नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे मटर की कचौड़ी। इसके लिए हमने आधा कटोरी मैदा और आधा कटोरी आटा। इसको अच्छी तरह से छान लेंगे। इसका जो मोटा आटा होगा वो निकल जाएगा इसमें से। इसमें नमक गिरना है हमें, साथ में गिरेंगे हम थोड़ा सा इसमें रिफाइंड मोमन के लिए, जिससे हमारी कचौड़ियाँ जो हैं करारी बनेंगी एकदम से। और मोमन को हम अच्छी तरह मिलाएंगे मैदे में। इसको आप चाहें तो दोनों हाथों से मिला सकते हैं, और लेकिन मिलना अच्छी तरह से है बिल्कुल। आटा, मैदा और जो हमारा रिफाइंड है, ये तीनों चारों चीज़ एक साथ मिल जाए। जितना अच्छी तरह से मिलेगा रिफाइंड, उतना अच्छा आपकी कचौड़ी बनेंगी। ये देखिए, आपके आटे की गुल्लियाँ बननी चाहिए इस तरह से। मुट्ठी नहीं बन पा रही है तो थोड़ा सा रिफाइंड आपको गिरना पड़ेगा इसमें। अभी हमें थोड़ा थोड़ा पानी गिरेंगे हम। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके इसलिए गिरना है क्योंकि अगर ज़्यादा गिरेंगे तो आटा हमारा गीला हो जाएगा और कचौड़ी हमारी बेकार बनेगी। फिर बनेगा तो मुलायम आटा, लेकिन पानी का धीरे धीरे डालना है। ये देखिए, हमारा सॉफ्ट एकदम आटा बनेगा और मसलना अच्छी तरह से है इसको हमें। ये आटा हमारा तैयार हो चुका है। इसको हम ढक कर रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। इधर हम अपनी कढ़ाई रखेंगे। गरम होने देंगे कढ़ाई के लिए पहले। इसमें 1 चम्मच हमने रिफाइंड गिरा है। और हमने बाजार गए थे आज, मटर लेके आए थे हरी वाली। इसको हमने दाने निकाल लिए हरी मटर के सारे। इसको थोड़ी देर हमें कढ़ाई में गरम करने हैं, ताकि इसमें जो कच्चापन होता है वो दूर हो जाएगा। कच्चापन इसका मटर का सारा, और खाने में अच्छी लगेगी हमें। और हल्का सा इसका पानी भी सूख जाएगा इसके साथ साथ ही इसमें। और कम गैस पे चलाना है इसे हमें। ज़्यादा तेज गैस कर देंगे तो जल जाएगी मटर हमारी। इसको स्लो आंच पे बिल्कुल 2 से 3 मिनट हमें चलाना होगा, जिससे हमारी रोस्ट सही से हो जाएंगी मटर। ये देखिए, हमारी सूखने लगे मटर अब अच्छी तरह से। ये मटर हमारी सही हो गई है बिल्कुल। इधर हम अपनी चटनी की तैयारी करेंगे, जो हमें मसाले में बनानी है इसकी। धनिया लिया है थोड़ा सा हमने, 4 हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक। इसको मिक्सी के जार में पीसेंगे। धनिया हमने थोड़ा मोटा मोटा काट लिया है, क्योंकि हमें धनिया ज़्यादा बारीक नहीं करना है। इसे हल्की मोटी दरदरी चटनी टाइप में बनाना है इसे। हरी मिर्च के भी हमने टुकड़े कर लिए हैं, क्योंकि एक साथ बड़ी डालने के बाद अच्छी तरह से पिसेगी नहीं। अब दरदरी हो जाएगी तो हमें मसाला भी ज़्यादा पतला नहीं करना है इसका। और जो अदरक के पीस थे वो भी हम इसमें गिर देंगे अपने। इसको 2 बार मुश्किल से चलाना होगा। ये देखिए, दरदरा हो गया। इसको इसी जार में हमें मटर जो हमने अपनी फ्राई करी थी वो डाल देंगे। इसको भी दरदरा ही पीसना है हमें। ये देखिए, हल्की हल्की मोटी मोटी पिस गई है। कढ़ाई रखेंगे अपनी दोबारा से। इसमें 1 चम्मच रिफाइंड गर्म होने देंगे। और ये लिया हमने 2 चम्मच बेसन। बेसन को अच्छी तरह भून लेंगे इसी रिफाइंड में ही, ताकि बेसन का जो कच्चापन होगा वो निकल जाएगा। इसमें हल्की हल्की सोंधी सोंधी खुशबू आने लगेगी आपको। तभी आप इसमें अपना जो मसाला आपने पीसा था मिर्ची और धनिया का, वो वाला मसाला गिर देंगे। और इसको भी अच्छी तरह से मिला लेंगे बेसन में। पहले इसको अच्छी तरह मिलाना है। इधर मटर जो हमने पीस के रखी है, अब मटर सारे इसमें गिर देंगे। और मटर को हमें भूनना इतना है कि जो इसका पानी होता है मटर का, वो सूख जाए। मटर का पानी इसमें सारा, क्योंकि जो मटर की जो कचौड़ियाँ होती हैं, इसको हम 2 से 3 दिन रख के भी खा सकते हैं। इसमें नमक गिरेंगे अब, लाल मिर्च डाली, सौंफ पिसी हुई। सौंफ से इसका स्वाद जो है बढ़ जाता है कचौड़ी का। धनिया,
मसाला थोड़ा सा ज़्यादा ही गिरना होगा हमें इसमें, खटाई। तो और जो एक्स्ट्रा जो लगा हुआ है हमारे चीज़ पर, ये भी सब हम छुटा लेंगे इस पर से, क्योंकि ये अलग से रह जाएगा नहीं तो हमारा मसाला भुनने के लिए। कचौड़ियों में जितना मसाला होता है उतनी कचौड़ियाँ अच्छी लगती हैं खाने में। थोड़ी सी तीखी और चटपटी भी अच्छी लगती है कचौड़ी। और ये मटर का मसाला जो है, हम इसको 2 से 3 दिन फ्रिज में रख सकते हैं अपना। जब मन हो तब इससे आप अपनी कचौड़ी बना सकते हैं, या पराठा भी बना सकते हैं। तो बच्चों के लंच में बनाने के लिए सुबह जल्दी हम हाथ पे थोड़ा सा घी लिया है अपना, और इसी मटर के मसाले की छोटी छोटी लोई बना लेंगे पहले हम, जो हमें अपनी कचौड़ियों में भरनी है, जिससे हमारे बार बार हमें निकालनी नहीं पड़ेगी। और जो लोई बनाने से कचौड़ियों में एक अलग तरह की फीलिंग भरती है उसमें। ये उसको थोड़ा सा टाइट टाइट बना लेंगे, गुल्ले टाइप में छोटे छोटे। अगर आपको कचौड़ी बड़ी बनानी है तो लोई आपको बड़ी बनानी पड़ेगी। ये हमारा आटा तैयार हो गया है। इसको फिर दोबारा से मस लेंगे अच्छी तरह से, क्योंकि इस पर जो रिफाइंड का जो हमने डाला है, रिफाइंड को उससे ऊपर आ गया रिफाइंड, तो मिल जाएगा इसमें दोबारा से वो सारा मसल के सब पूरे में। जितनी इसकी मलाई होगी अच्छी तरह से, कचौड़ियाँ आपकी उतनी अच्छी बनेंगी, करारी एकदम। हम थोड़े सा आटा निकाल लेंगे पहले इसमें, और इसके छोटे छोटे जैसे पूड़ी के टाइप में गुल्ले तोड़ेंगे। जैसे पूड़ी बनाते हैं उतने बड़े बड़े गुल्ले हमने तोड़ लिए हैं। ये सब हमने एक साइज के तोड़ लिए अपने। इसको हथेली की सहायता से हमें दबाना है, और इसको फिर मसलना है हमें दोबारा से। जो लोई हमारी बनाई है उसको दोबारा फिर मसलेंगे हम, क्योंकि लोई तोड़ने के बाद थोड़ी खुरखुरी हो जाती है तो चिकनी हो जाएगी। और इसको चारों तरफ हम घुमा घुमा के अंगूठे बीच में रख के, ये देखिए आप, हम अंगूठे को बीच में रखे हैं दोनों को, और दबा दबा के घुमा रहे हैं। इसे कटोरी टाइप में बना लेंगे, और इतना बड़ा करना है जितनी बड़ी हमारी मटर की जो लोई है वो इसके अंदर आ जाए फीलिंग पूरी। और इसको अच्छी तरह से दबाना है हमें, और जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा होगा उसको निकाल देंगे हम, क्योंकि जब एक्स्ट्रा आटे से जो है मोटापन आ जाता है कचौड़ी में, वो आटा आटा मुंह में आता है तो अच्छा नहीं लगता, गूंथ सी बन जाती है वो उसकी। अब इसी तरह से हमें सारी अपनी आटे की लोइयाँ बनानी है। और मटर को आप फिर दोबारा एक बार और देख सकते हैं कि हमने किस तरह से मटर की जो फीलिंग जो है इसमें भरी है। इसको मोटा पतला किधर से भी नहीं करना, एक साथ चारों तरफ से होना चाहिए। आप अंगूठे की सहायता से इसको दबा दबा के करते हैं। और ये ध्यान रखना है कि आपके जो ऊपर का जो बंद करेंगे आप इसका मुंह, उसका पूरा अच्छी तरह से दबा के कर देना, नहीं तो मटर की फीलिंग जो है आपकी बाहर निकल जाएगी, कचौड़ी फट जाएगी वो आपकी। और इसको अच्छी तरह दबा देंगे। और ये जाड़ों में बहुत अच्छी लगती है कचौड़ियाँ, झटपट बनने वाली कचौड़ी है ये। आपके यहाँ कोई रिश्तेदार आ जाए, मेहमान आ जाए, तो आप चाय के साथ इसको तुरंत बना सकते हैं कचौड़ियों को, और करारी बनती है एकदम। आप इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं, जब आपके पास हरी चटनी हो तो आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं। आलू की सब्जी हो, आलू की सब्जी के साथ भी। और ये 2 दिन चल जाएगी आपकी, बना के भी रख देंगे कचौड़ियों को तो 2 दिन आपकी कचौड़ी चल जाएगी। ये आलू की कचौड़ी जो होती हैं वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं, मटर की कचौड़ी इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती हैं। और बच्चे जो है बहुत शौक से पसंद कर मटर की कचौड़ियों को। उन्हें मीठी चटनी से ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। इस दबा देंगे हल्के हल्के हथेली की सहायता से। बेलन नहीं चलाना है हमें इस पे, हथेली की सहायता से इसको दबाना है थोड़ा थोड़ा, और ज़्यादा बड़ी भी नहीं करनी है हमें ये देखिए हमारी सारी कचौड़ी तैयार। इधर हम अपनी कढ़ाई रखेंगे, गैस पर हमने कढ़ाई रख दी अपनी, में गिरेंगे हम रिफाइंड।
रिफाइंड हमें थोड़ा सा ज़्यादा घेरना है, क्योंकि जो कचौड़ियाँ हमारी पड़ेंगी इसमें वो पूरी डूबी होनी चाहिए इसमें। जितनी अगर डूबी नहीं होंगी तो ऊपर से कच्ची रह जाएंगी वो। इनका रिफाइंड इतना होना चाहिए कि पूरी दब जाए ये रिफाइंड में। और रिफाइंड हमारा ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है, हमें पहले इसको मीडियम ही रखना है, क्योंकि ज़्यादा तेज़ गर्म में डाल देंगे तो वो एकदम से जल जाएंगी कचौड़ियाँ। इसको धीरे धीरे आंच पे ही हमें सेकना है, क्योंकि मैदा जो है हमारी थोड़ी मोटी है, तो कचौड़ी अच्छी तरह से सिक नहीं पाएगी और करारी नहीं हो पाएगी। कचौड़ी को धीमी गैस पर ही फ्राई करें। इन कचौड़ियों में थोड़ा समय ज़्यादा लगता है। इधर हमारी कचौड़ी फ्राई हो रही है, तब तक आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें, हम आपके लिए इसी तरह की नई नई रेसिपी लाते रहेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं नई रेसिपी क्या पसंद है। और अपनी कढ़ाई में देखते हैं कि हमारी कचौड़ियाँ फूली है नहीं। इसको हम पलटेंगे। देखिए हमारी हल्की ब्राउन हो गई हैं नीचे से, क्योंकि हमें जब फूल जाएंगी कचौड़ियाँ तभी हमें इसको पलटना है, क्योंकि गैस कम है तो वो धीरे से ही अपनी फूलेगी। सारी कचौड़ियाँ जो है फूल जाती हैं। ये देखिए हमारा इसका कलर कितना हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है। ये 2 से 3 बार हमें अच्छी तरह से और चलानी होंगी इन्हें, क्योंकि अब जल्दी जल्दी पलटनी होंगी। इसका कलर जो है चेंज होगा। पहले तो ये था कि धीरे गैस पे हमने डाल दिया ना, अब जल्दी जल्दी करनी है। और ये कचौड़ियाँ जो है जाड़ों में बहुत अच्छी लगती हैं खाने में। मटर की कचौड़ी स्वाद देती हैं बहुत ज़्यादा। ये हमारी ब्राउन हो गई हैं, देखिए कितनी अच्छी सिक गई हैं ये। अभी हमारी कचौड़ियाँ बिल्कुल तैयार हो गई हैं निकालने के लिए, सर्व करने के लिए। अब इनको निकालते हैं हम। कचली की सहायता से हमें इसे छलनी में निकालना है, ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल जाएगा इसमें। और आप अपने घर पे बनाए हैं इस कचौड़ियों को इसे। और जो हमारी जो एक्स्ट्रा 2 कचौड़ियाँ रखी थी उनको भी हम सेक लेंगे अपनी कचौड़ियों को। ये देखिए हमने हरी चटनी के साथ और मीठी चटनी के साथ इसको सर्व करा है। इसको गरम गरम खाने में बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि जो गुल्ली से मटर डालते हैं इसमें वो पूरे में फैल जाती है मटर। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।